चलिए दोस्तो आज आपके साथ एक अच्छा सा डियाइवाई शेयर करें उसके लिए शॉपिंग बैग ले ली है मैंने दो तरह के और यह जो प्लास्टिक वाली देख रहे हो इसमें बनियान आई थी सेंडू बनियान जिसे हम बोलते हैं और यह जो बैग है यह तो मिली जा हम लोग तो दोनों को कुछ इस तरीके से आपस में चिपकाना है आप देख लिए वीडियो में मैं कैसे चिपका रही हूं क्योंकि आप वीडियो देiénे गई है तभी आपको समझ में आएगा उपर से चिपकाने के बाद मैंने नीचे के साइड से से इसको शिपका दे रहा- अगर आप सिलाई कर सकते हैं तो सिलाई भी कर सकते हैं जहां जहां मैं गुलूगन का इस्तमाल कर रही हूँ बस उसी की जगे पर आप यह तो हाथ सिलाई कर लीजे या फिर आप सीधा सिलाई मशीन से भी सिलाई कर सकते हो तो मैं यहाँ पर ग्लूगन से चिपकारी हूँ, यह मजबूत रहता है और अब मैंने क्या किया है, यह मैंने काफी टाइम पहले दुपट्टे से न डोरी बनाई थी दुपट्टे की स्ट्रिप्स कट कट करके डोरी बनाई थी, और वो रखा हुआ था, तो वो भी आज इस काम में आ गया और यहां पर चारो तरब से इसको चिपका दूँगी ताकि इसमें एक मजबूती आ जाए और एक भारी बन हो जाए जिससे जब भी हम इस ओर्गिनाईजर को कहीं भी हैंग करेंगे तो यह लटकेगा नहीं तो ग्लूगन की साइता से मैं इसको भी चिपका दूँगी और अब जो हमारा पॉलेथीन है जो केरी वैग जो एक और हमने चिपका दूँगी ताकि यह जो है वो इधर उधर हिले नहीं और यह भी अच्छे से चिपक जाए मजबूती के साथ अब कर लेते हैं थोड़ा सा डेकोरेशन काफी टाइम पहले मेरे पास बुके आया था तो बुके में से कुछ चीजे निकलती रहती हैं तो मैंने बड़ा समाल के रखा हुआ था मुझे नहीं पता था इसमें काम आ जाएगा तो इसमें से फूल पतियों को मैंने निकाल लि अपना मेकप का सामान क्योंकि मेरे पास अलमारी में हैं करनी के लिए कुछ ऐसी चीज मुझे चाहिए थी जिसके अंदर में अपना मेकप का सामान रख सकूं लाइक बिंदी, लिपस्टी, काजल, जो भी चीजे होती हैं और अगर आप बनाते हो जरूरी नहीं कि आपको मे कर सकते हो तो कैसा लगा आज का ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक कर दीजेगा और चैनल पर जो लोग पहली बार आएं सब्सक्राइब कर लीजेगा और बैल बटन को जरूर दबाएगा और मैं इंस्टाग्राम पर भी हूँ वहाँ पे भी आप फॉलो कर सक देखने को मिला और पसंद आया तो प्लीज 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 लाइज जरूर कीजेगा और कॉमेंट करके बताएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा तो चलिए मिलती हूँ नेक्स वीडियो में तब तक के लिए खुश रहिए हसते रहिए मुस्कुराते रहिए लग यू झाल